बताओ, इनके साथ आए थे अलग से आए थे? मैं इन लोग के साथ नहीं अलग आया था, मैंने 4 महीना पहले आया था। अच्छा अच्छा, ये तीनों एक ही जगह के हो तुम? जी, साथ में है। अच्छा, साथ एक गांव से आए थे, मैं 4 महीना पहले आया था। यहाँ के मिल गए जी। अच्छा, ये बता, जैसे 4 महीने पहले आप ट्रीटमेंट लेके गए तो उसमें कुछ आराम लगा? नहीं, आराम है, बहुत आराम है। आप 4 महीने बाद आए आप जी। तो अपनी बॉडी में दर्द है कहीं पर? नहीं नहीं, अभी नहीं है। फिर ये बॉडी ये कंप्लेंट बता रही, कंप्लेंट खत्म हो गई? पहले इसमें दर्द रहता था, इधर घुमाते थे, इधर इसमें खिंचाव होता था बहुत ज्यादा। अभी मेरा फ्री है पूरा, दर्द भी नहीं है जी। ठीक है, उठने बैठने में, कोई काम करने में, वजन उठाने में तकलीफ है? नहीं सर, बढ़िया ओके है पूरा, सब ओके जी। आपको पैसा बेकार तो नहीं गया? नहीं नहीं। अब तुम्हारे यहाँ से तो तुम्हारे पड़ोसी हुए, चाहे 100 किलोमीटर दूर हो आपसे, ये 400 किलोमीटर दूर हो, मगर ये तुम्हारे पड़ोसी बने। अच्छा, एक ही गाँव के? अच्छा, आपको कैसा लगा इलाज? हमको बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लगा। वजह ये है कि हमको तकलीफ बहुत थी कमर में, काम वगैरह गाड़ी वगैरह धोने में बहुत परेशानी होती थी। अच्छा अच्छा, मतलब कुछ कर नहीं पाते? नहीं, मैंने इन्हें उठा के दिखा दिया। जी, तुमने इन्हें उठा लिया, इन्होंने तुमको? जी जी। हमको नहीं नहीं, तुम्हें उठाएंगे, कोई उठाने उठाने दे रहा, उठाने उठ जाए। कमर खींचेगी तो मैं दोबारा ठीक कर दूंगा। और बताओ, डॉक्टर तो इतना सा 1 किलो पूछ लो तो एक। और आप ड्यूटी कहाँ करते हैं दोनों? हम लोग सऊदी में रहते हैं, ताइफ में। ताइफ में वीडियो देखी थी आपने? जी, वहीं से आप आए जी। और आने के बाद आपने इलाज दिया। यहाँ रहने वाले आप एक गाँव के हैं? जी। इनसे और मुलाकात हुई? जी, हाँ। अच्छा, ये बताओ, और लोग ट्रीटमेंट ले सकते हैं? एकदम सर, बिल्कुल ले सकते हैं। जो लोग अगर जिसका नस दबा हुआ हो, इस टाइप का प्रॉब्लम है तो लोग ट्रीटमेंट ले सकते हैं। क्या आप ड्यूटी कर रहे हैं? क्या किसी में? मैं दिल्ली ड्यूटी करता हूँ सर, सर्वेयर में। खास किसमें? मैं सर्वेयर हूँ सर, प्राइवेट कंपनी का। प्राइवेट कंपनी में। तो ये अच्छा इलाज है? बिल्कुल बढ़िया है। शुरू में जब आए होगे आपको तो ऐसा लगा होगा कि पैसे बहुत मांग लिए हमसे, ऐसा लगा होगा? जी सर, पैसे ज्यादा लगता है, बट जब अच्छा इलाज हो जाता है तो पैसे नहीं खलता है। पैसा नहीं खर्चा। बट अगर इलाज नहीं अच्छा होता तो पैसे खलता है। तो इलाज बढ़िया हुआ, पैसे नहीं खलता है। तो अब तुम्हें ऐसा वो तो नहीं है कि मेरा पैसा बेकार गया? नहीं नहीं सर, मेरा और लोग इलाज ले सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल ले सकते हैं, अगर इस टाइप का प्रॉब्लम है तो बिल्कुल इलाज ले सकते हैं। अच्छा, ये बताइए, जैसे आप 4 महीने बाद आए जी तो सर, हमने कुछ ये तो नहीं पूछा कि 4 महीने बाद क्यों आए, कैसे आए, ये तो कुछ नहीं पूछा? नहीं हमने डायरेक्ट ट्रीटमेंट दिया आपको? हाँ सर, डायरेक्ट दिया? हमारे कोई देखने में या तो आपके इलाज में कोई डिफरेंस तो नहीं दिया कि नहीं सर। पहले अच्छा दिया हो, आज खराब दिया हो, ऐसा तो नहीं नहीं, बढ़िया इलाज बढ़िया है, जैसे पहले दिए वैसे आज भी दिए इलाज। हमने ये सवाल जवाब नहीं किया? नहीं, क्यों रुक गए, क्यों काम किया या कैसा करा, आपने बयान उठाया या नहीं उठाया, हमने कोई सवाल जवाब तो नहीं किया? नहीं। और कोई खान पान को तो नहीं रोका? नहीं, आप खुश हैं हमारे इलाज से? एकदम जी बिल्कुल। और लोग आ सकते हैं इलाज लेने। देखिए, ये एक ही गाँव के हैं तीनों, ये ताइफ में ड्यूटी करते हैं सऊदी अरब में, और ये डायरेक्ट वहाँ इन्होंने वीडियो देखी और वहाँ से देखने के बाद में ये यहाँ आए, इन्होंने इलाज लिया। देखिए, एक ही जगह के तीनों लोग अलग अलग तरीके से बोल भी सकते थे, मगर आराम मिला तो इन्हें ठीक हुए ये। देखिए, मैं यही कहूँगा बार बार वीडियो से मैं यही मैसेज देता हूँ कि अगर मेरे पास इलाज लेने जाए तो पूरे यकीन और पूरे विश्वास के साथ में आए, वरना घर से नहीं आए, क्योंकि आपका पैसा बेकार जाएगा, किराए का, भाड़े का। यहाँ के 4 आदमियों से आप पूछेंगे कि आपको कितना आराम है, क्या आराम है। हो सकता है मेरे इलाज में 1 सीटिंग में, 2 सीटिंग में, 4 सीटिंग में किसी को आराम नहीं आया हो, तो आप उनसे मिलकर अपनी लाइफ खराब न करें। या फिर आप ये देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में पहले हम 2-3 लोग थे, अब बहुत लोग हैं। अगर कौन सही इलाज दे रहा है, कौन इनसे रिजल्ट ले रहा है या इनसे रिजल्ट ले रहा है, उनका विश्वास मानो। और कभी कभी ऐसा होता है, ये भी है, ये से आपको झुटला नहीं सकते कि 100 में से 5% ऐसे भी होते हैं जो लंबे समय में ठीक होते हैं, ठीक तो हो जाते हैं, तो उनके डिस्क में स्पेस कम हो जाता है। और ये समझ लो जैसे मतलब किसी का बहुत स्पेस कम हो जाता है तो वो लंबे समय में ठीक होता है। तो उनसे भी पीछे नहीं हटते। हम ये कहते थे, अगर हमने आपको 3 महीने का इलाज दे रहे हैं या 6 महीने का इलाज दे रहे हैं, आप हमसे 1 साल इलाज लें, हमसे 1.5 साल लें, हमसे 2 साल लें, जब तक आपका ठीक ना हो जब तक इलाज ले सकते हैं। वो ऐसे होती आते हैं पेशेंट, क्योंकि मतलब क्या ना, वो लंबे समय चले जाते हैं। भाई लंबे समय खींचने में तो हमारे तो नुकसान है, पेशेंट का तो किराया भाड़ा ज्यादा। उनसे हम कहते हैं भैया इसकी हमें माफ कर दो, तो आपके किराए भाड़े आप परेशान कर रहे हैं। मगर ये कंडीशन तो ऊपर वाले ने दी है, मैंने तो की नहीं है। तो आप लंबे समय में ठीक हो सकते हैं। मगर ये इनका आज दूसरा दिन है, ये एक बार आ गए, अब ये दोबारा आज पहला दिन है, ऐसे ही है ना? नहीं सर, मैं बीच में भी आया था। मैं मुलाकात नहीं हुई आपसे? तो आप खुश हैं? ओके सर, नहीं है, नहीं है ऐसा